अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ वैस ऑटो। मैं आपको मुकम्मल इंजन के फिटिंग के बारे में बता रहा हूँ। हमने गेयर गुच्छा फिट कर लिया है। अब राड भी हमारा फिट है टापे में। अब हम जैन लगा रहे हैं ऊपर। जैन को अच्छे तरीके से बिठा के देख लेना दोनों तरफ साइड से। फिर हम ऊपर टापा इंस्टॉल कर रहे हैं। अब हम अपना टापा इंस्टॉल कर रहे हैं। वीडियो मुकम्मल देखनी है मेरे प्यारे भाई। मुकम्मल इंजन की फिटिंग के बारे में आपको बता रहा हूँ। अब हम अपने नटों को अच्छे तरीके से कसाई करेंगे। मुकम्मल नाट जो है ना अच्छे तरीके से घिसाई करनी है। अब हम अपना किक स्पिंडल टॉप पे करके उसका स्प्रिंग जो है ना वो लगा रहे हैं। किक स्पिंडल को पहले अपने टॉप पे कर लेना है, फिर स्प्रिंग लगाना है। एक पेचकास की मदद से हमने स्प्रिंग बिठाना है अब टापे के ऊपर। अब हम अपने इंस्टॉल कर रहे हैं गियर शाफ्ट इंस्टॉल कर रहा हूँ इंजन में। इसको हमने हिला के स्प्रिंग वगैरह चेक कर लेना है। अब आ जाती है स्टेपर पतरियों की बारी। तारा पतरी लगेगी अब ऊपर। तारा पतरी लगा के हमने इसका नट अच्छे से कस कर लेना है। कस के अच्छे तरीके से कसाई दे लेनी है इसे। कस करके इसे फिर हमने घुमा के देख लेना है चारों गियर लग रहे हैं। फिर आ जाती है जी छोटी पतरी की बारी, हाकी पतरी की। अब हम हाकी पतरी स्प्रिंग लगा के इंस्टॉल कर रहे हैं इसके अंदर। ये देखें, इसको भी अच्छे तरीके से हिला के चेक कर लेना है कि काम अपना पूरा कर रही है। फिर हमने चारों गियर फिर लगा के घुमा के चेक कर लेना एक दफ़ा। फिर हमने अच्छे से ये दोनों नट को सही कर देना है। ये देखें, दोनों नट को अच्छे तरीके से कस कर देना है। ये देखें, अब इसके बाद हम गरारी इंस्टॉल कर रहे हैं ऊपर। अच्छे से ऑयल लगा लेना। ऑयल लगा के हम गरारी इंस्टॉल करके घुमा के अच्छे से चेक कर लें कि आवाज़ वगैरह तो नीचे से आ रही। ये देखिए, अब हम क्लच बक्से को ऑयल लगा के अब क्लच बक्सा फिट कर रहे हैं। इसको भी अच्छे तरीके से ऑयल लगा लेना है। फिर हम ये फुल टिक्की आ जाती है, ये फुल टिक्की चैन लगा लेना अपने नीचे। चैन लगा के अब हम इसके चारे नट जो है ना वो अच्छे तरीके से सही करेंगे। ये देख, क्लच बक्से का जब भी बुश लगाना है आपने इसको ऑयल ज़रूर लगाना है। ऑयल लगा के क्लच बक्सा ऊपर फिट कर देना है। फिट करके ये हम टिक्की के चारों नट सही कर रहे हैं। इनको अच्छे तरीके से कस करके, ये इसका बैरंग ख़राब है, हमने वो बैरंग न्यू इंस्टॉल किया है। इसको ग्रीस लगी हुई है। अगर पुराना हो तो इसे भी लाजमी ऑयल वगैरह लगाना चाहिए। ये हम पॉली स्प्रिंग भी लगा दिया है। पॉली स्प्रिंग ये हम एल पंप जाली डाल रहे हैं अंदर। एल पंप जाली इंस्टॉल की है। उसके बाद आ जाता है जी साइड का जैन हम इंस्टॉल कर रहे हैं इसके अंदर। साइड जैन जिसे हम बोलते हैं। अब ये आ जाता है टापा, क्लच टापा। क्लच टापा इंस्टॉल कर रहे हैं। नटों को अच्छे तरीके से घिसाई करनी है। अच्छे तरीके से नट को घिसाई करनी है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे प्यारे भाई यूट्यूब चैनल को मेरे को सब्सक्राइब करो।